ये पता नहीं क्या बोट सी है ये वाली। $199 मतलब 10,000 रुपये की। ये लगभग 5,000 रुपये की है, 5-10 हज़ार रुपये की है। पता नहीं क्या फ़र्क है इनमें। आज तक तो हमने देखी नहीं पानी में चलते हुए। तो ये बोट है भाई 699 में ही है, प्राइस गारंटी है पूरी। 35-40 हज़ार का छोटा सा पंखा, पता नहीं किस काम का है। तो ये देखो